নজর পরবর্তী সংবাদে বাঁধ নির্মাণের কাজ পরিদর্শন করতে গিয়েছিলেন দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার জেলা শাসক এবং সেখানে পরিদর্শনকালে তিনি ক্ষুব্ধ হয়েছেন কারণ ওনার অভিযোগ হচ্ছে যে বাঁধ নির্মাণ করা হচ্ছে সেই বাঁধ নির্মাণের ক্ষেত্রে নিম্নমানের মাটি ব্যবহার করা হচ্ছে জানিয়ে নিয়ে পনেরো দিনের সময় সীমা বেঁধে দেওয়া হয়েছে ঠিকেদারকে এবং সে সঙ্গে আরো ভালো মাটি যেন সেখানে ব্যবহার করা হয় এমনটাই নির্দেশ তিনি দিয়েছেন অন্যথায় কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণের হুঁশিয়ারি দিয়েছেন কারণ গত সপ্তাহে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা আজ জেলা শাসকদের নিয়ে একটি গুরুত্বপূর্ণ বৈঠক করেছেন। বৈঠকে জেলা শাসকদেরকে রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে বন্যার হাত থেকে কৃষকের ফসল এবং পার্শ্ববর্তী বাড়িঘরগুলিকে বাঁচাতে যে বাঁধগুলি নির্মাণের কাজ চলছে সেগুলির কাজ এই বছর বন্যার আগেই যেন শেষ করা হয় তার নির্দেশ দিয়েছেন। সেই মোতাবেক যথারীতি বৃহস্পতিবারShaderProgram সফরে আসেন দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার জেলা শাসক মোহাম্মদ সাজ্জাদ টি।ShaderProgramের সফরকালে জেলা শাসক গোবিন্দ মঠের দুটি বাঁধ বাঁধের নির্মাণস্থল পরিদর্শন করেন এবং যে দুই জায়গায় গত বছর বন্যার সময় বাঁধ ভেঙে যাওয়ার ফলে বন্যার জল ঢুকে কৃষকদের প্রায় ৩০০ কানি জমির ফসল সহ প্রচুর বাড়িঘর বন্যার জলে তলিয়ে যাওয়ায় ব্যাপক ক্ষতির সম্মুখীন হতে হয়েছে দুই জায়গাতেই বাঁধ নির্মাণের কাজ চলছে কিন্তু এতে স্থানীয়দের অভিযোগ ছিল যে নিম্নমানের মাটি ব্যবহার করা হচ্ছে যা আজ জেলা শাসক নিজেই প্রত্যক্ষ করেছেন এবং এরপরই কড়া হুঁশিয়ারি দিয়েছেন ঠিকাদারের সংস্থাকে যেন আগামী ১৫ দিনের মধ্যে বাঁধে ব্যবহৃত নিম্নমানের মাটি

जहाँ जहाँ नुकसान हो गए जो बांडेर सिक्योरिटी का इशू है बांध का समस्या है हर जगह प्रत्येक जगह पर्सनली विजिट करके उधर का लोगों से बात करते हैं कि समस्या की, की समाधान लगभग ये सब डिस्कस करके विभिन्न अधिकारी को लेके जाके उसका सोल्यूशन और समाधान देने के लिए सीएम सर ने आदेश दिया उसके अनुसार हम लोग आगे हमारा माननीय सभाधिपति जी भी हमारे साथ में हैं तो हमने इधर आके पहले दासपारा में जो बांध देखा है अभी इधर बांध देखा बांध का क्या हालत है फिर उनका खेती और उसके साथ साथ में बाकी भी चीज़ें हम देखा है, तो देखने के बाद अभी हमारा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है वाटर रिसोर्स का ये है वशुदेव दास इनका और इनका टीम काम कर रहे हैं उनका अच्छा प्रयास हो रहा है लेकिन कुछ कुछ समस्या है ये छोटा मोटा इशूज़ है और जो लोगों का तरफ से भी कुछ सजेशंस और कंप्लेंट्स हैं वो हमने सुना है अभी वाटर रिसोर्स को और उनका एजेंसी को बोला है वो सब समाधान करके काम अच्छे से एक मेजर समस्या मिट्टी का जो स्ट्रेंथ बहुत कम है तो उनको बोला है मिट्टी चेंज करके नया बालो स्ट्रॉन्ग मिट्टी लाने के लिए और इधर बांड वीक होने का और एक रीज़न है बाडेर दोनों साइड में बहुत सारे पुक्ड़ तालाब लोग करते हैं तो उसके कारण बांध का ताकत दुर्बल होता है तो उसके लिए हम ऐसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन थे के जिला परिषद के थे कि हम ये अनुरोध कर रहे हैं सबको बांधे 100 मीटर इस तरफ उस तरफ में तालाब पुकुर मत कीजिएगा वो करने से आप आपका ही नुकसान होगा कल ये बांध में कुछ हो गया आपका ही घर में पानी घुसेगा आप लोग का ही मुश्किल होगा तो वो सारे लोकल जितना फार्मर है सबको हम अनुरोध कर रहे हैं उनसे बात भी किया है और कॉन्ट्रैक्टर को भी हम बोला है काम के लिए इधर से मिट्टी नहीं लेना है मिट्टी अच्छा मिट्टी और जगह से लेके आना है बाकी चूहा बहुत आते हैं हमको कंप्लेन मिला है चूहा करके इसके गैप होते हैं उसके लिए चूहा को कंट्रोल में रखने के लिए भी हम क्या कर सकते हैं थोड़ा देख रहा हूँ पेस्ट कंट्रोल का भी देख लेंगे बाकी लोकल जो भी फार्मर है उनसे बात करके नर्स होंगे डिस्कस करके सबसे सबसे सहजुविदा करके आगे प्लान करेंगे तो ये हमारे राज्य गवर्नमेंट का और सी का सरकार मेन फोकस है इस बार जहाँ जहाँ ये दुर्घटना हुआ है बनना हुआ है उसमें लोग जो कष्टता है उसको दूर करने के लिए जितना प्रयास हमसे कर सकते हैं पूरा करेंगे इसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सबका साथ है और अगला जो बारिश का सीजन के पहले हम আপনারা শুনেন জেলা শাসকের বক্তব্য অর্থাৎ প্রশাসনের নির্দেশ অনুযায়ী কিন্তু সেখানে পরিদর্শনে গিয়েছেন জেলা শাসক এবং একই সঙ্গে তিনি মাটি নিয়ে দিয়েছেন অসন্তোষ প্রকাশ করেছেন তবে একই সঙ্গে দিনের সময়সীমা বেঁধে দিয়েছেন অন্যথায় ঠিকাদারদের বিরুদ্ধে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে আজকের জেলা শাসকের সাব্রুমের সফরকালে জেলাশাসক ছাড়া উপস্থিত ছিলেন দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা পরিষদের সভাধিপতি দীপক দত্ত সমিতির প্রভাস লোধ সহ সংশ্লিষ্ট আধিকারিক বৃন্দরা নিয়ে এনেছি ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতির সঙ্গে থাকুন